खेल रहे हैं। लेकिन राहुल, अगर ये सारे बच्चे रात को बाहर आ गए तो गिर जाएंगे। देखो यहाँ पर कितने बड़े बड़े छेद हैं, अगर बच्चे गिर जाएंगे तो उनको चोट लग जाएगी। अरे हाँ रीता, तुम बात तो सही कह रही हो। रुको, अभी मैं इसको तोड़कर एक नया घेरा बनाता हूँ। तो चलो सबसे पहले बांसों को फाड़ लेता हूँ। मेरे पास कुल्हाड़ी नहीं है तो क्या हुआ, मैं अपने दांतों से ही फाड़ लूंगा। राहुल, तुम जाकर कोई और काम करो, इसको तो मैं फाड़ देती हूँ। अरे बाप रे, ये कितना मजबूत है, इसमें तो मेरा दांत भी टूट जाएगा। तो अब मैं जल्दी जल्दी इन सभी सरियों में बिल्डिंग कर देता हूँ और फिर पेंट लगा देता हूँ। फाइनली इतनी मेहनत के बाद ये बनकर रेडी हो चुका है। अरे राहुल, तुम इतनी मेहनत करते हो लेकिन कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करता है। अरे नहीं रीता, ये लोग दिल के बहुत